Hello children. Today we are going to read sounds of animals. आपने बहुत सारे एनिमल्स देखे होंगे और सबकी साउंड्स अलग अलग होती है। तो चलिए ज़रा कुछ एनिमल्स के साउंड्स के बारे में हम पढ़ लेते हैं। सबसे पहली पिक्चर में आप क्या देख रहे हैं? सबसे पहली पिक्चर में आप देख रहे हैं एक स्नेक। स्नेक की साउंड कैसी होती है? हिश। तो हिसिस साउंड है स्नेक की। कौन सी साउंड है? हिस, हिसिस। सेकंड नंबर पे है लॉयन। लॉयन की साउंड क्या होती है? रोर्स, दहाड़ता है, रोर्स। और ये है एलिफेंट। एलिफेंट की साउंड कैसी होती है? बहुत जोर की होती है, ट्रम्पेट्स। कैसी होती है? ट्रम्पेट्स। और बर्ड्स की साउंड कैसी होती है? वो ची ची करती है, चर्प्स। कैसी साउंड होती है? चर्प्स। नेक्स्ट, व्हाट इज दिस? दिस इज अ गोट। और गोट क्या करती है? मैं उसको कहते हैं ब्लीड्स। और ये क्या है भाई? ये है रैट। रैट क्या करता है? स्क्विक्स। तो इसकी साउंड स्क्विक्स होती है। एंड नेक्स्ट इज, ये क्या है? हॉर्स। हॉर्स की साउंड क्या होती है? नेज। ये हिन आता है हिंदी में, और इंग्लिश में इसे क्या बोलते हैं? नेज। और ये तो आप जानते होंगे, कैट। कैट की साउंड क्या होती है? म्यूज। मैं करती है ना, म्याऊ म्याऊ, म्यूज। एंड नेक्स्ट इज, व्हाट इज दिस? वुल्फ। वुल्फ हाउल्स। क्या साउंड होती है? हाउल्स। और ये डॉग। डॉग की साउंड बार्क्स। एंड नेक्स्ट इज बेयर। बेयर क्या करता है? ग्रोवल्स। इसकी साउंड क्या होती है? ग्रोवल्स। और ये क्या है? डोंकी। डोंकी क्या करता है? ब्रेज। नेक्स्ट इज डक। और डक की साउंड क्या होती है? क्वैक्स। क्या होती है? क्वैक्स। एंड नेक्स्ट इज, दिस इज, व्हाट इज दिस? आपको पहचान आ गई है ना? काऊ। काऊ क्या करती है? मूज। एंड नेक्स्ट इज फ्रॉग। फ्रॉग की साउंड क्या होती है? फ्रॉग की साउंड होती है क्रॉक्स। और ये है आउल। आउल की साउंड होती है हूट्स। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। चलिए एक बार ज़रा आपका टेस्ट ले लेते हैं हम। ज़रा मुझे आप बताएंगे स्नेक की साउंड? बोलिए जल्दी से। हिसिस। हिस होती है, हिसिस। लायन रोर्स। एलिफेंट ट्रम्पेट्स। बर्ड चर्प्स। गोट ब्लीड्स। रैट स्क्विक्स। चाहे माउस हो या रैट हो। हॉर्स नीज। कैट म्यूज। एंड वुल्फ हॉवल्स। डॉग बार्क्स। बेयर ग्रोवल्स। डोंकी ब्रेज। डक quacks. Cow moos. Frog croaks. And owl hoots. आपको साउंड ज़रूर समझ में आई होगी। आपका प्रैक्टिस भी हो गई है। तो वीडियो को आप शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तभी आपको अपने और लेसन्स की सारी वीडियो मिलती रहेंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।